क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती हमें है? हिचकी क्यों आती है? ज्यादातर लोग सोचते हैं कि ये गले से आती है, ये गले से लेकिन आती असल है। में इसकी शुरुआत वहां से नहीं होती। तो फिर ये आवाज आखिर आती कहां से है? मैं बताता हूँ। लेकिन अगर आपको कभी हिचकी आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें करें। और कमेंट में दिल भेजो। हिचकी तब शुरू होती है जब आपके फेफड़ों के नीचे मौजूद डायफ्राम फेफड़ों के नीचे अचानक अपने आप सिकुड़ जाती है। सिकुड़ जाती इस है। ऐंठन की वजह से आप तेजी से सांस अंदर खींचते आप हैं। तेजी से सांस जैसे लेते ही हैं। हवा तेजी से आपके गले से नीचे जाती है, आपकी वोकल कॉर्ड्स बिना चेतावनी के अचानक बंद हो जाती हैं। बंद हो जाती हैं। हवा के इस अचानक रुकने से ही हिचकी